हेलो दोस्तों, मैं आज आपको वैक्रिल ओरल सस्पेंशन सिरप के बारे में बताने जा रहा हूं, जो आलेम्बिक कंपनी का है। दोस्तों ये एक एंटी कोल्ड ओरल सस्पेंशन सिरप है। दोस्तों ये पीडियाट्रिक यूज ओनली है। ये किस कंडीशन में ये वैक्रिल सिरप यूज़ किया जाता है? जैसे कि आपके बच्चे को बहुत ज़्यादा सर्दी हो गया है, नाजल कंजेक्शन हो रहा है, नाक से बहुत ज़्यादा पानी बह रहा है, बहुत ज़्यादा छींक हो रहा है, गले में दर्द हो रहा है, बहुत ज़्यादा तेज बुखार है, स्नीजिंग हो रहा है, नाजल कंजेक्शन हो रहा है, आँख से आंसू आ रहा है, गले में दर्द हो रहा है, इस कंडीशन में ये सिरप यूज़ कर सकते हैं। ये एक एंटी कोल्ड प्रिपरेशन सिरप है। ये सिरप यूज कर सकते हैं। ये सिरप यूज कैसे करेंगे? 5 ml दिन में 3 बार देना है, सुबह, दोपहर और शाम को खाना खाने के बाद देना है। दोस्तों ये एक बोतल में 60 ml आता है। उसका प्राइस भी देख लेते हैं। 60 ml को कितना रुपये? देखिए दोस्तों, 60 ml को 83 रुपीज़ 55 पैसा पड़ता है।